बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरा तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से जुमेरात का दिन है। कल हमने आपको बकरा मंडी डेरा गाजी खान का विज़िट करवाया था। आज आपको अपने फार्म के ये बकरे दिखा रहा हूँ। 10 बकरों की लाट दिखानी है मेरे प्यारे भाई। अभी असर की नमाज का टाइम भी हो चुका था, मगरिब होने वाली, यानी कि असर के बाद हमने इनको क्या डाला है, क्या खुराक है, ये भी आपको दिखाते हैं। 10 बकरों को हमने गंदम डाली है तकरीबन 3 किलो मेरे प्यारे भाई, क्योंकि अभी आपको पता है सर्दियाँ होती हैं तो मगरिब से जब शुरू होने वाली होती है तो मगरिब के पहले हम इनको कमरे के अंदर फिर रख देते हैं। सारे बकरों को पहले हम इनको गंदम वगैरह खिला देते हैं ताकि ये बकरे गर्म रहें, इनको सर्दी वगैरह ना लगे। भाई कैमरे से आपको जानवर दिखाते हैं, एक एक करके जानवर दिखाऊंगा। वीडियो पसंद है प्यारा सा लाइक और कमेंट लाजमी कीजिएगा मेरे प्यारे भाई। आप दोस्तों ने हमें शादेब गोट फार्म हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और फेसबुक जो पेज है उसको भी फॉलो करना है। ये देखिए इन्होंने बड़े शौक से गंदम खाई है। अभी आपको भाई कैमरे से जानवर दिखाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, बकरे आप लोग चेक कर सकते हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास बकरी। ये देखिए इन्होंने गंदम बड़े शौक से खाई है। हम इनको ज़्यादा भी डाल सकते थे, लेकिन ज़्यादा डालने से फिर इनको लूज़ मोशन हो जाते हैं, इसलिए हम इनको कम गंदम खिलाते हैं ताकि जानवर सही माने में हज़म भी कर ले और इनको किसी तरह का कोई मसला मसाइल भी ना हो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10 वाला बकरा भाई ने पकड़ा हुआ, इसमें आपको 2 दांत वाले कितने हैं वो भी बताते हैं और खीरे बकरे कितने हैं सारे मालूमात देंगे। चला फिरा के भी दिखाऊंगा, एक एक करके भी आपको दिखाऊंगा। इंशाल्लाह से आपको वीडियो पसंद आएगी मेरे भाई। अगर ये 10 बकरे आपको चाहिए, कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं ना, आप लोग सीज़न लगा सकते हैं। ये मेरे प्यारे भाई 10-10 माह के बकरे हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ है मेरे प्यारे भाई। 5 बकरे इसके अंदर 2 दांत हैं, ठीक है ना। आपको आज दोबारा कन्फर्म कर देता हूँ, 5 बकरे 2 दांत के हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ हैं। एक एक करके भी आपको सही माने में दिखाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग चेक कर लें, वीडियो में आपको इनका रेट भी बताया जाएगा। लाइक लाजमी कीजिएगा, हमारी वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। आज हफ्ते की लास्ट ऑफर देने वाला हूँ मेरे प्यारे भाई। आप मंडियों का भी रेट चेक करते हैं, आज हमारे फार्म का भी रेट चेक कर सकते हैं आप लोग। सारे के सारे हेल्दी बकरे हैं, बिल्कुल एक्टिव हैं, मैले कुचैले हुए खड़े हैं, इसलिए क्योंकि इनको नहलाया नहीं है हमने। क्योंकि आपको पता है सर्दी होती है, इस वजह से इनको नहलाते नहीं है अभी। तो मेरे प्यारे भाई आपको बाकी इनकी डोरियाँ वगैरह भी डाल के देंगे। अगर आप लोग आना चाहते हैं, आप आज शाम को बैठ जाएँ या कल सुबह पहुँच जाएँ, जुमे वाले दिन या हफ्ते वाले दिन भी आना चाहते हैं तो आप लोग आ जाइए। देखें बड़े शौक से उन्होंने गंदम खा ली है अल्हम्दुलिल्लाह से, खुशी खुशी से। अभी मैं भाई को बोलता हूँ आपको एक एक करके 10 जानवर दिखाता है, फिर इनका आपको रेट भी मेंशन करता हूँ और आपको इनको चला फिरा के भी दिखाऊंगा, ठीक है मेरे प्यारे भाई। ये मेरे प्यारे भाई आ रहा नंबर 1 पे बकरा। इस बकरे की क्वालिटी देख लें और इसकी खूबसूरती चेक कर लें। दांतों में दिखाओ इसको, फसल दांत दिखाओ। ये देखें 2 दांत का बकरा है माशाल्लाह से, बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ है। 2 नंबर वाला बकरा ले आओ यार। और मेरे प्यारे दोस्तों माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 2 पे बकरा। इसकी भी क्वालिटी देख लें और इसकी खूबसूरती आपके सामने है। दांत दिखाओ इसके, ये अभी खीरा है मेरे भाई, ये आप लोग चेक कर सकते हैं। ये आ रहा है नंबर 2 पे। अभी आपको 3 नंबर वाला बकरा दिखाता हूँ। ये मेरे भाई माशाल्लाह से आ रहा है नंबर 3 पे। बाकी आप कहेंगे शादे भाई मैले कुचैले हुए खड़े, इसलिए यार मैले कुचैले हैं क्योंकि सर्दियाँ होती है ना, तो सफ़र पे एक बकरा जाता है, हम कहते हैं उसको किसी तरह का मसला ना हो। ये 3 नंबर पे आ रहा है। ये भी 2 दांत, फ्रेश 2 दांत का बकरा है माशाल्लाह से, ठीक है मेरे भाई। ये आ रहा है नंबर 3 पे। अभी आपको 4 नंबर वाला दिखाता हूँ। तो मेरे भाई 4 नंबर पे ये बकरा आ रहा है, ये भी आप लोग चेक कर लें। ये भी दांतों में 2 दांत है। 5 बकरे इसके अंदर 2 दांत हैं। 5 बकरे जो है ना वो तकरीबन 9 से 10 माह के हैं। ये देखें ये 4 पे आ रहा है, अभी एक दांत निकाल, यानी कि 2 दांत हो गया बिल्कुल मुकम्मल। ये 4 पे आ रहा है ना। अभी 5 नंबर वाला ले आओ फैसल। और मेरे भाई माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 5 पे। इस तरह से आप लोगों ने लाजमी करना। ये देखें नीचे भी गंदम गिरी हुई है ना, ये बड़े शौक से खाते हैं। 3 किलो आपने इन 10 जानवरों को रोज़ाना खिलानी है। 1 मंथ के बाद आप फिर 4 किलो डाल दिया करें ताकि गंदम सही माने वो हज़म कर लें। इसके दांत दिखाओ फैसल। ये अभी खीरा है मेरे प्यारे भाई, 5 नंबर पे आ रहा है ना ये। अभी 6 नंबर वाला ले आओ मेरे प्यारे भाई माशाल्लाह से। ये आ रहा है नंबर 6 पे बकरा। इसकी भी क्वालिटी देख लें और खूबसूरती चेक कर लें। ये खीरा है अभी दांतों में, ठीक है। ये आप लोग चेक कर लें, ये 6 पे आ रहा है। अभी आपको 7 नंबर वाला दिखाता हूँ मेरे भाई। प्यारे भाई माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 7 पे। बच्चा देखें बिल्कुल ही क्वालिटी वाइज ज़बरदस्त चीज़ है। दांत दिखाओ फैसल। ये अभी खीरा खड़ा है, ठीक है मेरे भाई। 7 पे आ रहा है। अभी आपको 8 नंबर वाला बकरा दिखाता हूँ। और मेरे भाई माशाल्लाह से आ रहा है 7 पे, 8 पे आ रहा है। ये दांतों में दिखाओ, ये 2 दांत है बिल्कुल ही मेरे प्यारे भाई। 8 पे आ रहा है। अभी 2 बकरे आपको मजीद दिखाता हूँ, फिर सारे लाट एक साथ चला फिर आके भी दिखाता हूँ मेरे भाई। ये मेरे भाई माशाल्लाह से आ रहा है नंबर 9 पे। ये भी 2 दांत का बकरा है, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और क्लास चीज़ है। दांत दिखाओ इसके, ये देखें बिल्कुल ही 2 दांत का, नया 2 दांत होने वाला है। अभी आपको 10 नंबर वाला दिखा के फिर पूरे बकरे एक साथ चला फिर आके दिखाता हूँ। 10 नंबर वाला बकरा ले आओ फैसल।
ये मेरे भाई आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह से कुर्बानी के ऊपर इनको तैयार करें, अल्हम्दुलिल्लाह से अच्छा खासा आप लोग प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं। ये आ रहा है नंबर 10 पे। अभी मैं फैसल को बोलता हूँ सारे बकरे एक साथ चला फिर आके दिखाए। ये खीरे देखो, यानी कि 1-1.5 महीने के अंदर ये भी 2 दांत हो, 5 खीरे 5 2 दांत। ये मेरे भाई आपको बकरे अभी मजीद चला फिर आके दिखा रहा हूँ। बकरे ऐसे के बछड़े बनने वाले बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड कला चीज़ें। रेट तो मेरे भाई हम इनका डिमांड कर रहे हैं 42 हज़ार, लेकिन ये आज आपको जुमेरात की लास्ट ऑफ़र देने वालों मेरे भाई, जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये बकरे आपको मिल जाएंगे फाइनल 40 हज़ार के हिसाब से मेरे भाई। ये आप लोग बकरे चेक कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। 5 बकरे 2 दांत के, 5 बकरे इसके अंदर खीरे हैं। मजीद आपको बकरे चला फिरा के दिखाता हूँ, जल्दी जल्दी रब्ता करें। नंबर हमारे मौजूद है, इन नंबरों पर कॉल या व्हाट्सअप लाजमी कर लिया करें। कॉल नहीं भी रिसीव कर सकता मैं तो आपने व्हाट्सअप, ये मेरे भाई आप लोग चेक कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से सारे के सारे ज़बरदस्त बकरे हैं। इसलिए हम आपको कहते हैं शौक़ करें तो अच्छी चीज़ के शौक़ करें, ताकि आपके वो जो देखने वाले जो आपके इलाके में जो चीज़ें पहुँचे ना तो लोग कहें यार वाकई फ़लाने बंदे ने कोई चीज़ अच्छी रखी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कॉल नहीं भी रिसीव कर सकता मैं तो आपने व्हाट्सअप, ये मेरे भाई आप लोग चेक कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से सारे के सारे ज़बरदस्त बकरे हैं। इसलिए हम आपको कहते हैं शौक़ करें तो अच्छी चीज़ के शौक़ करें, ताकि आपके वो जो देखने वाले जो आपके इलाके में जो चीज़ें पहुँचे ना तो लोग कहें यार वाकई फ़लाने बंदे ने कोई चीज़ अच्छी रखी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपने हमारे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। अभी आप इनको खसी भी कराना चाहें तो करा सकते हैं, नहीं तो आप दिसंबर है अभी जनवरी के बाद करा दें फ़ौरन ही, क्योंकि उस वक्त मौसम बिल्कुल ठीक हो जाता है। ठीक है मेरे भाई, ये आप लोग देख लें। मज़ीद आपको थोड़े से बकरे चला फिर आगे दिखाता हूँ, फिर मेरे भाई मैं वीडियो काइंड नहीं करता हूँ। ये आप लोग चेक कर लें, ज़्यादा वीडियो लंबी ना बन जाए। ये आप लोग देख लें मेरे भाई, माशाल्लाह भाई सारे वाइट आइज में ओरिजिनल राजनपुरी बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। एक बकरा वो बाहर चला गया, चलो वो फैसल पकड़ के आ जाता है। ठीक है मेरे भाई, थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।